आशु जी हैं हमारे साथ लाइन पे, दिल्ली से बात करते हैं। आशु जी नमस्कार जी, आपका स्वागत है। आशु जी तहे दिल से इस्तकबाल, बताइए क्या समस्या है। हकीम साहब आपकी आवाज सुन रहे हैं जी। हकीम साहब नमस्कार जी। आदाब। बहुत दिनों से मैं आपका कार्यक्रम देख रहा हूँ। कई बार मैंने कोशिश करी फोन लगाने के लिए, कभी मेरा फोन लगता ही नहीं था। आज मेरा सौभाग्य है कि इतने दिनों बाद आपसे मेरा फोन लग गया और आपसे बात करने का मौका मिला। जी स्वागत है आपका, स्वागत है जी, बताएं। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। हकीम साहब घर में खांसी बुखार बहुत वो है, बच्चों में और मुझे भी। मैं इसके बारे में जानना चाहता हूँ, कोई घरेलू इलाज हो। ठीक है। जी अच्छा देखिए, जिन लोगों को भी अक्सर व बेशतर खांसी, नज़ला, छींके, बुखार, बलगम ये रहता है, वो लोग सर्द मिजाज के लोग होते हैं। हमारे गाँव में इसको कहते हैं खून की सर्दी। उनके अच्छा। खून में सर्दी होती है। जितनी गर्मी होनी चाहिए इतनी गर्मी नहीं होती। तो अगर ये मुस्तकिल किसी को होता है तो उन्हें इलाज ऐसा लेना चाहिए जिससे उनकी कुव्वत मुदाफ़ियत, यानी बीमारी से लड़ने की शक्ति, रोग प्रतिरोधी क्षमता। हाँ, हमारे जो हिंदी के दर्शक हैं उनके लिए ये सही हाँ, उचित शब्द तो जब तक उनकी वो चीज़ नहीं बढ़ेगी जब तक ये मर्ज चलता रहेगा। जी ये एक रिसर्च है कि हमारा मिजाज अगर सर्द है तो हमें उसको ठीक करना होगा, नहीं तो जी। खून की सर्दी आपको, यहाँ तक कि अगर हवा तब्दील हो जाएगी तो छींकने लगेंगे, खांसी जी हो जाएगी, जी बलगम जी हो जाएगा। जी उसके लिए एक बहुत अच्छी दवा है, हमारे गाँव में तो आसानी से मिलती है, शहरों में भी मिलती है, वो सूखे रूप में मिलती है। देखिए दवा का नाम है जिसे हम आसान ज़बान में लिसोड़ा कहते हैं। लिसोड़ा। आप जानते होंगे। जी जी एक फल है जो रीठे जैसा होता है। जी जी और रीठा तो सभी जानते हैं। दोनों की शक्ल तकरीबन एक सी होती है। जी जी तो लिसोड़ा या लिसोड़े के पत्ते, जी दोनों चीज़ों में से कोई भी मिले। जी लिसोड़ा शहरों में सूखा मिलता है, जी। गाँव में सीजन में ताज़ा भी मिलता है। हम्म। तो शहर का बता देता हूँ कि 100-200 ग्राम लिसोड़ा सूखा वाले और उसको पाउडर बना लें जी और छान लें खूब बारीक सा, और आधा चम्मच लिसोड़ा का पाउडर खा लीजिए। जी जिन लोगों को डायबिटीज़ नहीं है वो शक्कर भी मिला सकते हैं इसमें, वो खा सकते हैं। या जितना लिसोड़े का पाउडर है उतना शहद अगर कहीं असली मिल जाए तो उससे 2 गुना शहद उसमें मिक्स करके रख दीजिए। अब ये 3 साल के लिए महफूज हो गया। अच्छा। ये एक माजून बन गई, एक चाटन बन गई, एक पेस्ट बन गया। जी 3 साल तक ख़राब नहीं होता अगर असली शहद है। जी जी तो इसका आधे से 1 चम्मच निहार मूलें खाएं और चाय या गर्म पानी ऐसा हो जैसे चुस्की लेके पिए, इतना गर्म हो चुस्कियाँ लेकर पिए। जी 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 ये मुतवातिर 3-4 महीने इस्तेमाल करने से जी। ऐसे मरीजों को मुस्तकिल तौर पर फ़ायदा होना मुमकिन है। वीरेंद्र जी नमस्कार। हेलो सर, नमस्ते जी सर। हेलो नमस्ते सर। जी नमस्ते, आपका स्वागत है। वीरेंद्र जी कहाँ से बोल रहे हैं सर? मुरैना मध्य प्रदेश सर। मुरैना मध्य प्रदेश से बोल रहे हैं। हकीम साहब आपकी आवाज सुन रहे हैं जी, बताइए क्या क्या समस्या है? सर समस्या है जैसे काफी समय से शरीर में खुजली होती है सर। खुजली होती है शरीर में? जी सर, फंगल इन्फेक्शन बता रहे हैं, फंगल इन्फेक्शन है जी, फंगल इन्फेक्शन बताया जा रहा है। अच्छा, आपकी उम्र कितनी है? सर 28। 28। अच्छा देखिए, अभी आप अगर चैनल देख रहे थे तो अभी मैं इसके बारे में बता जी रहा अभी था बात ही हो रही थी इस बारे और में। फिर बता देता हूँ। एक तो आपका इलाका में, जब मैं आगरा में रहता था तो बड़ा खतरनाक था वो इलाका। उसी तरफ है ना नहीं, मुरैना मध्य प्रदेश में है, भीड़ मुरैना। ये आगरा इस तरफ उत्तर प्रदेश में है, तो ये मध्य प्रदेश में है। अच्छा, तो अभी आपके बारे में बात चल रही थी कि जिन लोगों को फंगल इन्फेक्शन हो, एलर्जी हो, स्किन एलर्जी, खुजली हो और बहुत सारे स्किन के इमराज के लिए अलसी आप लीजिए, 200-250 ग्राम खरीद लीजिए, सस्ती चीज़ है, 20-30 रुपए की आ जाएगी। हल्का सा भूनिए और उसको फिर पाउडर बना लीजिए। आजकल तो हर घर में ग्राइंडर है, बारीक पाउडर बना देते हैं। उसे रखिए आप एक डिब्बे में करके, बंद करके,
और सुबह आप निहार मुँह भी ले सकते हैं, खाने के बाद भी ले सकते हैं। 1 चम्मच भर के निकालें, तकरीबन 4-5 ग्राम 6 ग्राम, जी। इसमें 1 चुटकी सोडा खाने का डालें हम्म। और ये आप खा लें। बुरा नहीं लगता, जायकेदार लगता है। जी। जिनको शक्कर नहीं है शुगर भी मिला सकते हैं इसमें। जी। और पानी पी लें, ठंडा या गर्म जैसा भी आप पसंद करें। दिन बहुत ज़्यादा है तो 2 खुराक लें दिन में, और कम है तो 1 खुराक में ही अल्लाह आपको फ़ायदा दे सकता है। ये बड़ा मुजर्रब है, आप इस्तेमाल करें। किसी के काले काले निशान हो जाते हैं, जी। किसी के काले दाग हो जाते हैं, किसी के पैरों में काले काले दाने होकर वो निकल होते जी। हैं। जी। जी। मैंने अपनी तजर्बे में देखा कि हर तरह का बेशतर मर्ज़ों में इस नुस्खे ने लोगों को फ़ायदा पहुंचाया अल्लाह के जी। हुक्म से। जी। आप भी कोशिश करिए, बहुत मुजर्रब नुस्खा है। आपके आप अपने रब से खूब मदद भी मांगिए। अपनी वालिदा ज़िंदा हैं तो उनसे दुआ करवाइए, वालिद हैं तो जो भी बुज़ुर्ग हैं उनको खुश करिए, अगर नाराज़ हैं तो उनको राज़ी करिए। इंशाअल्लाह आपका मर्ज़ ठीक होने लायक है। गुलाम नबी खान साहब, आपका स्वागत है, तहे दिल से स्वागत है। हकीम साहब आपकी आवाज़ सुन पा रहे हैं, फरमाएं। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। फरमाइए जनाब। गुलाम नबी साहब जी फरमाइए। सर जी, जो है मेरे दोनों पैर में गांठ के नीचे जो है, गांठ से नीचे दर्द रहता है सालों से, और सूजन रहता है। यानी घुटनों से नीचे? हाँ, घुटनों से नीचे, और नीचे जाकर जो एड़ी है, एड़ी में बहुत ज्यादा दर्द रहता है। सुबह जब सो के उठता हूँ तो ज्यादा तकलीफ देता है। पिंडलियों में खिंचाव सा रहता है, और जब सुबह को उठ के चलते हैं तो थोड़ा टेढ़ा टेढ़ा चलेंगे, फिर ठीक हो जाएंगे। जी जी जी, और पैर में थोड़ा सा सूजन आ जाती है, बहुत थोड़ा, मतलब बहुत ज्यादा नहीं। ठीक है। उम्र कितनी है आपकी? मेरी उम्र अभी 43 साल है। ठीक है। देखिए, ये उम्र है जहाँ हमें पहला पड़ाव बीमारी से टर्निंग पॉइंट है ये। हाँ, लड़ने का जरूरत पड़ जाती है। जी। और अगर मशक्क़त करते हैं कुछ दिन के लिए रोक दें, और सुरंजान शीरी, अलसी कलौंजी, और सुरंजान शीरी, अजगर नागौरी, अलसी और कलौंजी, 4 चीज़ें खूब बारीक पाउडर बनाएं हम वज़न लेकर। जी। जी। और 1 ग्राम सुबह, 1 ग्राम शाम। पानी से, जूस से, दूध से, जैसा आपका मौका हो, सब चीज़ों से फ़ायदा करती है दवा। और वज़न नहीं उठाएं, और वेस्टर्न टॉयलेट का इस्तेमाल करें जी। और एहतियात करें कि मशक्क़त कुछ कम करें जब तक आप ज़ेरे इलाज हैं। जी। जी। और तकरीबन 2 माह ये नुस्खा लें। मुझे उम्मीद है अल्लाह से कि आपको फ़ायदा मुमकिन है। सुलेमान साहब, नमस्कार, आदाब, बहुत बहुत स्वागत है आपका। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप मेरे हमनाम हैं माशाअल्लाह। जी, अस्सलाम वालेकुम हकीम वालेकुम साहब, सलाम। बहुत वालेकुम बहुत खुशी की बात है, आपसे बात हो रही है आज। जी फरमाएं सर, क्या प्रॉब्लम है? जी, मेरे कमर दर्द में काफी अरसे से परेशानी थी। मैंने बात की थी आपके दर्द, तो काफी आराम है अभी, 60 से 65% तो आराम है। कमर दर्द से लेके मतलब घुटनों तक और पैरों तक काफी तकलीफ रहती थी। जी। जी। तो अभी तो मैंने 2 महीने दवा खाई है, मुझे 70-65% आराम है। तो अभी आगे क्या मामूल रहना है? और बहुत सारी चीजों से उन्होंने रोका था, तो क्या वो मैं शुरू कर सकता हूँ दोबारा से? मतलब क्या क्या चीजों से रोका था, जिनको आपने छोड़ा? जी, मेहनत करने से रोका था, और बैठे रहने से एक ही जगह पर, जी, बहुत सारी चीजों से ऐसे। आपकी उम्र कितनी है? जी, मेरी उम्र 36 साल है। ठीक है जी। बहुत कम उम्र में, और बहुत कम उम्र भी नहीं है, उम्र का एक हिस्सा तो हम जी चुके होते हैं जब 35 साल के 36 साल के होते हैं, क्योंकि उम्र का एवरेज हमारा बहुत कम हो गया, 60 से 65 है जी एवरेज उम्र हमारे हिंदुस्तान की। तो आधी ज़िंदगी हम जी चुके होते हैं। बहरहाल अल्लाह आपको हमेशा सेहतमंद रखे, और आपको माशाल्लाह फ़ायदा हो रहा है, 30-35% हर महीने हो रहा है। जी। तो 2 महीने में आपको 70% अल्लाह ने फ़ायदा दिया। और कुछ दिन और रुक जाइए, मशक्क़त मतलब वज़न मत उठाइए, और
अभी आपको अल्लाह तेजी से फ़ायदा दे रहा है, शायद 1 माह और लगे या कमोबेश, उसमें आपका ठीक होना मुमकिन है। अभी थोड़ी एहतियात कर लें तो बेहतर है। हिफ्ज़ मा तक़द्दम, मतलब हिफाजती तौर पर जी आप इसको करें तो बहुत अच्छा है, वरना आपको अल्लाह मदद कर रहा है, बहुत तेज़ी से फ़ायदा हो रहा है। महीना या कम ज़्यादा आप दवा खाएँगे, ठीक हो जाए, फिर आप पहले जैसा काम कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा वज़न नहीं उठाना कुछ दिन तक। जी और अक्सर हम वज़न उठाने में, या कोई बच्चे लोग होते हैं एक्सरसाइज करने के लिए जी अपने इस्तिताअत से ज़्यादा वज़न उठा देते हैं, जी अपने वजूद जी से ज़्यादा, उससे कमर में तकलीफ़ आ जाती है, या कहीं भी कुछ झटका लग जाए, और आप उसे नुस्खे को लेते रहिए, इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि आपको फ़ायदा मुमकिन है। आशु जी हैं हमारे साथ लाइन पे, दिल्ली से बात करते हैं। आशु जी नमस्कार। जी आपका स्वागत है आशु जी, तहे दिल से इस्तकबाल। बताइए क्या समस्या है, हकीम साहब आपकी आवाज सुन रहे हैं जी। हकीम साहब नमस्कार। जी आदाब। बहुत दिनों से मैं आपका कार्यक्रम देख रहा हूँ। कई बार मैंने कोशिश करी फोन लगाने के लिए, कभी मेरा फोन लगता ही नहीं था। आज मेरा सौभाग्य है कि इतने दिनों बाद आपसे मेरा फोन लग गया और आपसे बात करने का मौका मिला। जी स्वागत है आपका, स्वागत है जी, बताएं। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। हकीम साहब, घर में खांसी, बुखार बहुत वो है, बच्चों में और मुझे भी। मैं इसके बारे में जानना चाहता हूँ, कोई घरेलू इलाज हो। ठीक है। जी अच्छा देखिए, जिन लोगों को भी अक्सर व बेशतर खांसी, नज़ला, छींके, बुखार, बलगम ये रहता है, वो लोग सर्द मिजाज के लोग होते हैं। हमारे गाँव में इसको कहते हैं खून की सर्दी। उनके अच्छा। खून में सर्दी होती है। हम्म। जितनी गर्मी होनी चाहिए इतनी गर्मी नहीं होती। तो अगर ये मुस्तकिल किसी को होता है तो उन्हें इलाज ऐसा लेना चाहिए जिससे उनकी कुव्वत मुदाफ़ियत, जी यानी बीमारी से लड़ने की शक्ति क्या। रोग प्रतिरोधी क्षमता, हाँ, हमारे जो हिंदी के दर्शक हैं उनके लिए ये सही उचित हाँ, शब्द है। तो जब तक उनकी वो चीज़ नहीं बढ़ेगी, जब तक ये मर्ज़ चलता रहेगा। जी ये एक रिसर्च है कि हमारा मिजाज अगर सर्द है तो हमें उसको ठीक करना होगा, नहीं तो जी खून की सर्दी आपको, यहाँ तक कि अगर हवा तब्दील हो जाएगी तो छींकने लगेंगे, जी खांसी हो जाएगी, जी बलगम जी हो जाएगा। जी उसके लिए एक बहुत अच्छी दवा है, हमारे गाँव में तो आसानी से मिलती है, शहरों में भी मिलती है, वो सूखे रूप में मिलती है। देखिए, दवा का नाम है जिसे हम आसान ज़बान में लिसोड़ा कहते हैं। लिसोड़ा। आप जानते होंगे, जी जी एक फल है जो रीठे जैसा होता है। जी जी और रीठा तो सभी जानते हैं। दोनों की शक्ल तकरीबन एक सी होती है। जी जी तो लिसोड़ा या लिसोड़े के पत्ते, जी दोनों चीज़ों में से कोई भी मिले। जी लिसोड़ा शहरों में सूखा हुआ मिलता है, जी। गाँव में सीजन में ताज़ा भी मिलता है। हम्म। तो शहर का बता देता हूँ कि 100-200 ग्राम लिसोड़ा सूखा वाले, और उसको पाउडर बना लें, जी और छान लें खूब बारीक सा, और आधा चम्मच लिसोड़ा का पाउडर खा लीजिए। जी जिन लोगों को डायबिटीज़ नहीं है वो शक्कर भी मिला सकते हैं जी इसमें, वो खा सकते हैं। या जितना लिसोड़े का पाउडर है उतना शहद अगर कहीं असली मिल जाए तो उससे 2 गुना शहद उसमें मिक्स करके रख दीजिए। अब ये 3 साल के लिए महफूज हो गया। अच्छा। ये एक माजून बन गई, एक चाटन बन गई, एक पेस्ट बन गया। जी 3 साल तक ख़राब नहीं होता हम्म। अगर असली शहद है। जी जी तो इसका आधे से 1 चम्मच निहार मूलें जी खाएं, और चाय या गर्म पानी ऐसा हो जैसे चुस्की लेके पिए, इतना गर्म हो चुस्कियाँ लेकर पिए। जी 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 ये मुतवातिर 3-4 महीने इस्तेमाल करने से जी। ऐसे मरीजों को मुस्तकिल तौर पर फ़ायदा होना मुमकिन है। गुलाम नबी खान साहब आपका स्वागत है, तहे दिल से स्वागत है। हकीम साहब आपकी आवाज सुन पा रहे हैं, फरमाएं। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम रहमतुल्लाह, फरमाइए जनाब। गुलाम नबी साहब जी फरमाइए। सर जी, जो है मेरे दोनों पैर में गांठ के नीचे जो है, गांठ से नीचे दर्द रहता है सालों से, और सूजन रहता है। यानी घुटनों से नीचे? हाँ, घुटनों से नीचे, और नीचे जाकर जो एड़ी है
एड़ी में बहुत ज्यादा दर्द रहता है। सुबह जब सो के उठता हूँ तो ज्यादा तकलीफ देता है। पिंडलियों में खिंचाव सा रहता है, और जब सुबह को उठ हाँ। के चलते हैं तो थोड़ा टेढ़ा टेढ़ा चलेंगे, फिर ठीक हो जाएंगे। जी जी जी, और पैर में थोड़ा सा सूजन आ जाती है, बहुत थोड़ा, मतलब बहुत ज्यादा नहीं। ठीक है। उम्र कितनी है आपकी? मेरी उम्र अभी 43 साल है। ठीक है, देखिए ये उम्र है जहाँ हमें पहला पड़ाव बीमारी से टर्निंग पॉइंट है ये। हाँ, लड़ने का जी जरूरत पड़ जाती है। जी और अगर मशक्कत करते हैं कुछ दिन के लिए रोक दें, और सुरंजान शीरी, अलसी कलौंजी और सुरंजान शीरी, अजगन नागौरी, जी अलसी और कलौंजी, 4 चीज़ें खूब बारीक पाउडर बनाएं हम वज़न लेकर, जी जी और 1 ग्राम सुबह 1 ग्राम शाम, पानी से, जूस से, दूध से, जैसा आपका मौका जी हो, जी सब जी। चीज़ों से फ़ायदा करती है दवा। हम्म, और वज़न नहीं उठाएं, और वेस्टर्न टॉयलेट का इस्तेमाल करें, जी और एहतियात करें कि मशक्क़त कुछ कम करें जब तक आप ज़ेरे इलाज हैं। जी जी। और तकरीबन 2 माह ये नुस्खा लें, मुझे उम्मीद है अल्लाह से कि आपको फ़ायदा मुमकिन है।